العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق اللہ العظیم. اس وقت یہ اکرام مسلم کا مظاہرہ ہے کہ باہر سے آنے والے ایک عالم کا اکرام کیا گیا. میں عمر علم ہر اعتبار سے ان حضرات سے بلا کسی مجاملت کے اور بلا کسی تکلف کے کم ہوں. حقیقت یہی ہے میرے بھائیوں، جو بڑے ہوتے ہیں ذرہ نوازی کا وصف ان میں ہوتا ہے، اور وہ لوگ کہ جن کی خدمات ایسی ہوں کہ دین کی خدمت کرتے کرتے ان کے بال اللہ کی راہ میں سفید ہو گئے ہوں، اور جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے مستقل مزاجی کے ساتھ خدمت کی توفیق دی ہو، ان کا کام بڑا بھی ہوتا ہے، دیر پا بھی ہوتا ہے، دور رس بھی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ان حضرات علماء کرام کی عمر میں برکت عطا فرمائے. ایک مرتبہ پھر میں یہ بات یہاں دہراؤں گا، اور میں اپنی مجلسوں میں یہ کل سے بھی کہتا رہا ہوں، اور جہاں کہیں باہر جاتا ہوں مجھے اس کے کہنے میں کسی قسم کا کوئی عار نہیں ہوتا. حضرت مولانا قاری صدیق صاحب بانوی نور اللہ مرقدہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں کی ہدایت مقامی علماء سے وابستہ ہوتی ہے. باہر سے آنے والے علماء سے برکت تو حاصل ہوتی ہے، لیکن ہدایت اصلاً مقامی علماء سے وابستہ ہوتی ہے. آپ کی ہدایت اگر میرے ذریعے اور مجھ سے منسوب اور وابستہ ہوتی تو اللہ آپ کی ضرورت کا سامان آپ کے پاس رکھتا. جو آپ کی ضرورت ہے وہ اللہ نے مہیا کر رکھی ہے. اپنے ان علماء کرام کا دامن تھامے رہیے، اور پوری کوشش کیجئے کہ آپ ان سے فیض اٹھا سکیں. جو موضوع مجھے دیا گیا تھا، میں نے کوشش کی ہے کہ میں اسے سادہ اور آسان انداز میں آپ کے سامنے بیان کر سکوں. میرے بھائیوں، ہم لوگ اللہ کے بندے ہیں، اور اللہ کا بندہ ہونے کی وجہ سے ہم پر یہ لازم اور ضروری ہے کہ ہم صرف اسی کی بندگی کریں، اس کے علاوہ کسی اور کی بندگی نہ کریں. پھر سے ایک مرتبہ غور کیجئے کہ ہم لوگ اللہ کے بندے ہیں، اور بندہ ہونے کی وجہ سے بندگی صرف اسی کی جا سکتی ہے جس کے ہم بندے ہیں، اور اس کے علاوہ کسی اور کی بندگی نہیں کی جا سکتی. اسی کو توحید کہتے ہیں، اسی کو توحید کہتے ہیں. ہم توحید کو مانتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ ہم بندے ہیں، ہمارا ایک معبود ہے، ہم صرف اسی کی عبادت کریں گے، اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے. اب اسی بندگی کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک سلسلہ شروع فرمایا تھا. کچھ انسانوں کا انتخاب کیا، وہ آ کر لوگوں کو بندگی کا طریقہ سکھاتے رہے. اسی سلسلے کو نبوت اور رسالت کہتے ہیں. اسی بندگی کو جو سکھانے والے مخصوص لوگ آتے رہے، جن کا انتخاب اللہ نے کیا، اللہ انہیں نبوت اور رسالت سے نوازتا تھا، اور یہی سلسلہ نبوت اور رسالت کا سلسلہ ہے. اس سلسلے کی ابتدا آدم علیہ السلام سے ہوئی، اور یہ سلسلہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل ہو گیا. آپ کے بعد کوئی اور نبی نہیں ہے، کوئی نیا نبی آنے والا نہیں ہے، تو یہ عقیدہ ختم نبوت کہلایا.
इतनी थोड़ी सी देर में अल्लाह के फजल व करम से तीन बुनियादी अकीदों को आपने समझा, अकीदे तौहीद, अकीदे रिसालत व नबुव्वत और अकीदे खत्म नबुव्वत। ये बहुत बुनियादी चीज़ें, इनको समझना चाहिए, गिरह में बांधे रखना चाहिए। और आजकल जो फितने उमूमन उठ रहे हैं वो इन्हीं तीनों में से किसी एक को मुतासिर करना चाहते हैं। तो एक तो है तौहीद, दूसरा है नबुव्वत और रिसालत, और तीसरा है ख़त्म नबुव्वत। नबियों और रसूलों की बात को मानना, उसको तस्लीम करना, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारना, इसी को इस्लाम और ईमान कहते हैं। उलमा के यहाँ बाज़ सूरतों में इस्लाम और ईमान में खफीफ सा फ़र्क किया जाता है, लेकिन अगर दोनों को एक साथ इस्तेमाल करते हैं या मुतरादिफ हो तो माना एक ही मानते हैं। इस्लाम और ईमान का मतलब ये है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पेश किया हम उसे माने और उसे तस्लीम करें, यही ईमान है, यही इस्लाम है। हर पैदा होने वाला बच्चा वो पैदा होता है इसी इस्लाम पर, इसी ईमान पर। यही माना है दीन के फितरत होने का, दीन फितरत होने का। यही माना है कि इस्लाम असलन फितरत है, फितरत अगर कोई चीज़ कहलाने के लायक है तो वो इस्लाम है। क़ुरान मजीद इसी को बयान करता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसी को बयान फरमाया है। फरमाया फ़अक़िम वजहका लिद्दीन हनीफा फितरतल्लाहि लती فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को बहुत वाज़ह करके, आम फहम करके पेश फरमाया और फरमाया कुल मौलूदी यूलदु अलल फितरती, हर पैदा होने वाला फितरत पर पैदा होता है। बच्चा अगर उसको खारजी चीज़ें मुतासर न करें, दूसरी चीज़ें मुतासर न करें, तो वो दीन इस्लाम पर रहेगा। मगर कभी ऐसा होता है कि माँ बाप काफिर होते हैं तो वो बच्चे को भी अपने ही रंग में रंग देते हैं। फ़अबवाहु युहव्विदानिही औ युनस्सरानिही औ युमज्जिसानिही। फिर ये होता है कि माँ बाप या कभी यहूदी कर देते हैं, कभी ईसाई कर देते हैं, कभी आग पूजने वाला कर देते हैं, वो खुद वैसे हैं तो उसको भी वैसे ही कर देते हैं। तो ये दीन फितरत है, और जो इस दीन को नहीं मानेगा वो जहन्नम में जलेगा। जो इस दीन को नहीं मानेगा वो जहन्नम में जलेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफाई से ये बात फरमाई, ला यस्मा बी अहदुन, मेरे बारे में जिसने भी सुना, यहूदी हो, नसरानी हो, कोई हो, मुस्लिम शरीफ में आता है, आपने फरमाया अगर वो मेरे ऊपर फिर ईमान न लाए तो वो जहन्नम में दाखिल हो। अब हुजूर को माने बग़ैर कोई चारा नहीं है, और ये मुसलमानों की ज़िम्मेदारी है कि वो तमाम इंसानियत के साथ खैरख्वाही करें और उन्हें उस जहन्नम से बचाने की कोशिश करें। इसको दावत कहते हैं, इसको दावत कहते हैं। तौहीद, रिसालत, अकीदे ख़त्म नबुव्वत, फिर ईमान व इस्लाम और दावत, ये बुनियादी चीज़ें हो गई। अब मुझे जो आपसे बात कहनी है, असल में जब मैं यहाँ पहुँचा तो लोगों ने मुझे इतना कहा कि मैं एकदम से ठिठक के रह गया कि देखिए जो लोग यहाँ होते हैं वो आम लोग हैं। ज़ाहिर हम लोग मदरसे के पढ़ने वाले, हम लोग बहुत गाढ़ी उर्दू बोलते हैं, आदत हो चुकी होती है हम लोगों की, बरसों से मदरसे में रहते हैं। तो कहा कि देखो आम फहम अंदाज़ में बोलना,
तो मैं अब जितना हम फेम कर सकता हूँ उतना करने की कोशिश कर रहा हूँ, वरना मदरसे का मिजाज होता है, मदरसे में एक बच्चा नया नया पहुँचा, अभी इब्तदाई दिन थे लेकिन अपने से आगे रहने वालों को देखता था कि वो मखरज बड़ा अच्छा निकाल रहे हैं हर चीज़ का, हर चीज़ को बहुत तजवीद के साथ अदा कर रहे हैं। इसके मखारिज ठीक नहीं हुए थे लेकिन शौक़ तो इसको भी था। पहली पहली छुट्टी लगी घर गया, माँ ने कहा किराना दुकान पे चले जाओ वहाँ से तेल ले आओ। ये वहाँ गया, वहाँ जाके कहता है कि तेल दे दो, ठिकाना तो कुछ था नहीं, कहने लगा कि तेल दे दो। दुकानदार ने बड़ी मासूमियत से उसको बर्तन वापस कर दिया और कहा जाके अपनी अम्मा को सलाम कहना और कहना इतना गाढ़ा तेल हमारे यहाँ नहीं होता है, इतना गाढ़ा तेल हमारे यहाँ नहीं होता है। तो अब मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको आसानी से और सहूलत से समझा सकूँ। ये दावत है और ये मेरी और आपकी ज़िम्मेदारी है कि हम दाई हों। हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद वली रहमानी साहब रहमतुल्लाहि अलैह फरमाया करते थे कि मुसलमानों को बहुत एहसास करना चाहिए कि दो ही दर्जे हैं, या तो तुम दूसरों को दावत देने वाले दाई होगे, या अगर तुम दावत नहीं दोगे तो तुम्हारी हैसियत मदऊ की हो जाएगी। दोनों में आसमान और ज़मीन का फ़र्क, या दावत दोगे या तुम्हें दावत दी जाएगी, दो में से कोई एक बात। अब ये जो ईमान है, यकीन मानिए हम लोग जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं ये एक बेरूह सी ज़िंदगी। सच्ची बात ये बताइए कि ये जो ज़िंदगी गुजारते हैं हम और आप, ये वाकई उतनी खूबसूरत ज़िंदगी है जितनी खूबसूरत हो सकती है? हम लोग तो ज़िंदगी का पैमाना आराम से तय करते हैं, सुकून से नहीं। और बुज़ुर्ग जो होते हैं, जो वाकई अल्लाह वाले होते हैं, वो जानते हैं कि मसला आराम का नहीं, मसला सुकून का। भाई कुरान मजीद ने क्या कहा है, ये वाली ज़बान आसानी से नौजवानों को समझ में आती है कि कुरान मजीद ने क्या कहा है कि निकाह करो, अल्लाह ने तुम्हारी बीवियों के पास तुम्हारा आराम रखा है या तुम्हारा सुकून रखा है? वमिन आयाती ही अन खलक लकुम मिन अन्फुसिकुम अज़्वाजन लितस्कुनू इलैहा व जअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। मसला आराम का नहीं है, आराम तो अशिया से आता है। एसी लगा हुआ है तो जिस्म को आराम मिल रहा है, गाड़ी है तो जिस्म को आराम मिल रहा है, और उसके अलावा नरम नरम गद्दे हैं तो इससे आराम मिल रहा है, इससे सिर्फ आराम मिल रहा है, सुकून नहीं मिल रहा, सुकून नहीं मिल रहा है। हमारे यहाँ महाराष्ट्र में कहते हैं कि मालदारों की वजह से डॉक्टरों की बिस्सियाँ लगी हुई होती हैं, आए दिन दवाई लेने आ रहे हैं, आए दिन कोई ना कोई परेशानी है। मुनव्वर राना शायर हैं और बहुत मशहूर शायर हैं, वो कहते हैं कि सो जाते हैं फुटपाथ पे अखबार बिछा कर, मज़दूर कभी नींद की गोली नहीं खाते, थक के पढ़ के सो जाएगा, चैन से सोएगा, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नींद की गोली कौन लोग खाते हैं? मालदार लोग जो एसी चला रहे हैं, गद्दा है, सोफ़ा है, सारी चीज़ें हैं, मगर क्या है, सुकून नहीं है, सुकून नहीं है। एक शाही हकीम था, होते हैं हर एक के पैमाने अलग अलग होते हैं, एक शाही हकीम था, रास्ते से गुज़र रहा था, उसने एक मज़दूर को देखा, किसान को खेत में काम कर रहा है। ऐसे लोग होते हैं चीज़ों को अख्ज़ करते हैं, इंसानी तबीयत को समझने की कोशिश करते हैं। उसने देखा कि वो थक गया तो उसने अपने गमछे से अपना पसीना पोछा, फावड़ा ज़मीन पे रखा, आया और चश्मे से हाथ पांव धो के अपना तोशा खोला, दरख्त के नीचे बैठ के उसके अंदर रोटियां रखी हुई थी,
अब पता चला कि ये जो किसान मेहनत कर रहा है, मजदूरी कर रहा है, ये इसका अपना खेत है। करीब में घर था, घर से खातून एक जग भर के, उसकी बीवी या जो भी, वो ले के आई एक जग भर के छाछ, चने की रोटियां रखी हुई हैं। इसने इत्मीनान से चने की वो 15 रोटियां खाईं, ऊपर से जग भर के छाछ पी ली। हकीम खड़ा देखता रहा, और उसके बाद जब इसने खाना ख़त्म कर लिया तो हकीम ने उससे कहा, अल्लाह के बंदे ऐसे खाना खाते हैं? इसने कहा, आप कौन हो? आप कौन हैं? उसने कहा, मैं शाही हकीम हूँ। तो उसने पूछा, अच्छा हकीम साहब फिर खाना कैसे खाते हैं? उसने कहा, तरीक़ा ये था कि पहले आधी रोटियाँ खाते, फिर छाछ पीते, फिर उसके बाद बाकी आधी जो रोटियाँ थी वो खाते। वो हकीम की क्या हिकमत है वो मुझे नहीं मालूम, इससे मेमन लोगों का कोई ताल्लुक नहीं है। कोई मेमन हो तो उनसे बहुत माजरत के साथ में, हमारे यहाँ लतीफ़ा मशहूर है, मेमन हजरात नफ़े नुकसान का हिसाब बहुत ठीक ठाक करते हैं। कहाँ पैसा मरेगा, कहाँ अपना नुकसान होगा, ये सब वो अच्छी तरह समझते हैं। मुझको किसी ने सुनाया था कि एक मरतबा एक मेमन साहब एक दावत में गए, अम्मार सुनो, तो मेमन साहब दावत में गए और जाने के बाद उन्होंने देखा कि मीठा बहुत अच्छा बना हुआ है, मीठा बहुत अच्छा बना हुआ, तो पहले बिरयानी खाई, फिर मीठा खाया, फिर बिरयानी खाई। तो किसी ने कहा कि ये क्या हरकत है? तो उसने कहा, जाओ जी अपना काम करो। कहा, नहीं नहीं इसमें हिकमत क्या है वो बताओ। कहने लगा, आजकल मौसम ख़राब है, लोगों को कह और दस्त आ रहे हैं, मैंने इस हिकमत से खाया है, चाहे कह हो चाहे दस्त हो, बहर दो सूरत हलवा महफूज रहेगा। तो बहर दो सूरत अब ये सूरत हाल हुई कि हकीम ने उससे कहा कि आधा रोटी पहले खाना था, आधी रोटी, फिर आपको छाछ पीना था, फिर उसके बाद जो है ऊपर से आधी रोटी खाते। तो उसने कहा, अच्छा हकीम साहब ऐसे करना चाहिए था, गलत हो गया। कहा, तो कहा, अच्छा ठीक है मैं इसको दुरुस्त कर लेता हूँ। वहीं से बैठे बैठे चीख के कहता है कि ओ कल्लू की अम्मा, और 15 रोटी ला। हकीम साहब कहते हैं कि छाछ बीच में करनी है। हकीम ने हाथ जोड़ लिए, तू जो करना है वो कर ले, तुझको कुछ नहीं होने वाला। ऐसे मजबूत हाजमे का आदमी, तुझको क्या फ़र्क पड़ेगा भाई? तो जो आम आदमी है उसका मसला नहीं होता है, मसला तो उनका होता है कि ज़रा सी में छींक आने लगे, फना हो, तो उनके पास आराम के असबाब हज़ार मौजूद हैं, लेकिन सुकून है। हमारे हजरत एक वाक़या कभी कभी सुनाया करते हैं, और मैं आपको भी सुनाता हूँ, पता नहीं मौका फिर मिले या न मिले, फिर अगली बात अर्ज करूँगा। हजरत फरमाया करते हैं कि एक बादशाह था और उसको बातिनी बीमारी हो गई। हुआ ये कि बेसुकूनी का मर्ज़ हो गया, बेसुकूनी का मर्ज़ हो गया। बहुत लोगों ने इलाज किया, जाहिर है उसका बातिन से ताल्लुक़ था, इलाज क्या होता। आखिर में एक हकीम साहब आए और उन्होंने देखा, और देखने के बाद कहा कि बाबा इसका कुछ भी इलाज कर लो, ये ठीक नहीं होगा। एक ही इलाज है, किसी ऐसे शख्स की कमीज ला के इसको पहना दो जो पुरसकून हो, जिसे कोई गम ना हो, बस ये ठीक हो जाएगा। इसका इलाज यही है। बात तय हो गई, तलाश शुरू हुई, लोग वज़ीर आज़म के पास गए और जाके उससे कहा कि जल्दी से एक कमीज़ दे दो, बादशाह को पहनानी है। वज़ीर आज़म ने कहा, बादशाह के लिए सारी कमीज़ें हाजिर हैं, मगर ये तो बताओ कि कमीज़ लेने की हिकमत क्या। उन्होंने कहा, आप बेगम आदमी हैं, आपको कौन सा गम है, आप जल्दी से एक कमीज़ दें ताकि बादशाह का इलाज। उसने कहा, कहीं और जाओ, मैं मुझको कोई खौफ कोई गम नहीं है, सारी हुकूमत का सारा नज़ला मेरे ऊपर उतरता है, मैं हर वक्त परेशान रहता हूँ, तुमको कैसे लग गया कि मैं पुरसकून आदमी हूँ? कमीज़ें सब हाजिर हैं, लेकिन ये गलत है कि मैं पुरसकून हूँ। यहाँ वहाँ बहुत देखा, हर जगह यही किस्सा मिला। लोगों ने ये तय किया कि शहर छोड़ो, गांव चलो। गांव में पहुँचे, देखा एक छोटा सा खेत है, बीच में से पानी बह रहा है, और कोई किसान है बीच में खड़ा हुआ, और एक जो है चीथड़ा पहने हुए, पूरा खेत लहला रहा, उसका खुश है एकदम से, और वो बहते हुए नाले में से
पानी उठा के अपने ऊपर ज़ोर से डालता है और ख़ुशी का कोई गीत गाता है साथ साथ में। लोगों ने कहा घेर लो, आदमी मिल गया। इसके पास पहुँचे और कहा कि एक बात पहले बताओ, तुमको कोई गम है? उसने कहा नहीं, कोई गम नहीं है, मुकम्मल पुरसकून हो। हाँ मैं मुकम्मल पुरसकून हूँ। कहा कि फिर जल्दी से एक बात सुनो, आप अपनी एक कमीज़ दे दो ताकि ऐसा है कि हमको उसकी ज़रूरत है, बादशाह को ले जा के पहनाए। उसने कहा क्यों? तो कहा कि वो असल में बादशाह को ऐसी ऐसी बीमारी हो गई है और एक पुरसकून आदमी की कमीज़ उसको पहनानी है, तो आप जल्दी से अपनी कमीज़ दे दो। तो वो हंसा और उसने कहा कि बादशाह को कमीज़ पहनानी है, ये भी ठीक है, मैं बिल्कुल पुरसकून हूँ, ये भी बिल्कुल ठीक है, मगर मेरे पास वही कमीज़ ही तो नहीं है, यही जितना इतनी मैं खुश हूँ, यही एक चीथड़ा है, ये खेत है, बस इसी में है, और कमी सी नहीं है, पुरसकून हूँ। मगर ये जो हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं मेरे भाइयों, ये बेदीन सी ज़िंदगी, बेरूह सी ज़िंदगी है। ईमान का असल मज़ा अभी आया नहीं है। देखिए, जब दीन के ऊपर क़ुरबानी देने की बात आती है तो हम लोग जुज़ बजुज़ होने लगते हैं, आगे पीछे होने लगते हैं, हमारी तबीयत मुतासिर होने लगती है। कभी सोचा है कि हयात का मकसद क्या है? जान का तहफ़्फ़ुज़, माल का तहफ़्फ़ुज़ या ईमान का तहफ़्फ़ुज़? ये जो ज़िंदगी मिली हुई है, इस ज़िंदगी में हमको किस चीज़ की हिफाज़त करनी है? जान की हिफाज़त करनी है, माल की हिफाज़त करनी है या ईमान की हिफाज़त करनी है? दुनिया में ऐसे लोग भी हुए हैं, माल गया जाता रहा, कोई फ़र्क नहीं पड़ा, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। हज़रत सुहैब रूमी से जब वो हिजरत करने लगे तो कुफार और मुशरिकीन ने मक्का ने कहा कि सारा माल रख दो, कोई ज़रूरत नहीं है माल ले जाने की, तुम बाहर से आए थे, हमारे यहाँ रह के तुमने माल कमाया है, तुमको इसका क्या हक है कि तुम ये माल अपने साथ लेके जाओ, जाना है तो जाओ, अपनी जान साथ में लेके जाओ, अपना ईमान साथ में लेके जाओ, ये माल छोड़ दो यहीं पे, हमको उससे कोई परवाह नहीं, ये छोड़ो और जाओ। सब दे दिया खाली हाथ, उसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, सब छोड़ कर चले गए थे। उधर वही इलाही के ज़रिए से खबर दी गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहली मुलाकात हिजरत के इस सफ़र के अख्तिताम पर हज़रत सुहैब रूमी की हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रबी अल बई वबा याह्या, अब वो याह्या तिजारत कामयाब हो गई तुम्हारी, माल दे के तुमने ईमान बचाया, कामयाब हो, कामयाब हो। और कामयाबी किस माना की है? यानी सब कुछ तज देने के बाद, सब कुछ ख़त्म कर देने के बाद अगर ईमान महफूज है तो खुश हैं। हमारे यहाँ नफ्सियाती जंग का ज़माना चल रहा है आजकल, इसको फिक्री जंग कहते हैं, और नित नए तरीक़ों से इंसान को मुतासिर और मायूस करने की खुसूसन मुसलमानों को कोशिश की जा रही है। इस मायूसी की इस कोशिश में हम अगर नाकाम हो रहे हैं और वाकई उनके हरबे का शिकार हो रहे हैं और मायूसी हमारे अंदर आ रही है, तो उसका बुनियादी सबब है कि हमने ईमानी मज़े के साथ जीना नहीं सीखा, ईमानी मज़े के साथ जीना नहीं सीखा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ऊपर ईमान कबूल करने वाले सहाबा को बताया कि तुम ईमान कबूल कर रहे हो मेरे भाइयों, ये याद रखो कि तुम्हारे ऊपर हालात आएंगे, तुम्हें मुश्किल झेलनी होगी, फलां होगा फलां होगा, तुम्हें आजमाइशें आएंगी, खाने पीने से भी, जान से भी, माल असबाब से भी, अहलोयाल से भी, सारी चीज़ों से आएंगी और तुम आजमाए जाओगे। इन सब के साथ उन्होंने ईमान कबूल कर लिया। जंग हुई, आप मदीना तैयबा चले गए हैं, बद्र की जंग हो गई। मैं आपको ये सिखाना चाह रहा हूँ और समझाना चाह रहा हूँ कि ईमानदारी के साथ जीने में आदमी सब छोड़ता चला जाता है, जिसमें से थोड़ा सा भी किसी के पास से चला जाए तो मुसीबत हो जाती है। लॉटरी मालूम है ना, नाजायज़ हराम होती है, जुआ होता है, लोग लॉटरी का टिकट खरीदते हैं, लॉटरी का टिकट खरीदते हैं, लाखों करोड़ों का बताया जाता है कि भाई करोड़ों की लॉटरी खुलेगी, लाखों की खुलेगी, लोग लॉटरी के टिकट लेते हैं, हालांकि हराम है। अच्छा, ऐसा होता है कि चूंकि करोड़ों लोगों से पैसे जमा किए जाते हैं, एक आदि को दे दिए जाता है,
लाखों लोगों से करोड़ों रुपए जमा कर लिए जाते हैं, किसी एक को दे दिया जाता है थोड़ा सा पैसा, बाकी वो रख लेते हैं। मगर वो जिसको एक को मिलता है, जो हज़ार दो हज़ार दस हज़ार दे के जिसने टिकट लिया था, उसके कई लाख अगर निकल आए तो ये भी मसला होता है कि एकदम से बता दें तो कहीं इसकी रूह ना निकल जाए। छोटा आदमी है जो रोज़ कुआं खोदता है, रोज़ पानी पीता है, अगर उसको ये कह दिया जाए कि आपकी एक करोड़ की लॉटरी निकल आई है तो उसका क्या बनेगा। तो ऐसे लोगों के लिए ऐसी कंपनियां जो होती हैं वो एक माहिर नफ्सियात भी रखती हैं, एक डॉक्टर रखती हैं। जब किसी की लॉटरी निकल आती है तो उसको पहले कन्विंस करते हैं, दिमाग बनाते हैं उसका। एक साहब की लॉटरी निकल आई, वो किसान थे, गांव के रहने वाले, करोड़ रुपए की लॉटरी थी। कंपनी ने अपना डॉक्टर भेजा, वो आया, आने के बाद उसने दिमाग बनाना शुरू किया कि आपने लॉटरी का टिकट लिया, उसने कहाँ लिया है, कहा मान लीजिए अगर आपकी लॉटरी 5 लाख रुपए की निकल आई तो। तो उसने कहा बाजू वाली ज़मीन है छोटी सी, हम चाहते हैं कि किसी तरह हो जाए, 5 लाख रुपए मिलेगा तो उसको मंजूर करवा लेंगे, राज़ी हो गया तो ख़रीद लेंगे। इसने कहा अगर 10 लाख मिल गया तो, उसने कहा कि बाजू वाला एक और टुकड़ा ख़रीद लेंगे। उसने कहा 20 लाख मिल गया तो, कहा इतनी बड़ी ज़मीन हो जाएगी तो एक ट्रैक्टर भी लगेगा, कुछ ऐसा ऐसा सारा सामान भी बता दिया। इसने 50 लाख बयान किया, उसने उसका भी हिसाब बता दिया, मकान बना लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। इसने आगे से कहा अगर 1 करोड़ मिल गया तो, उसने कहा यार मजाक मत कर, 50 तो मैं रख लूँगा, 50 तुझको दे दूँगा। वो मर गया, वो जो समझाने आया था वो मर गया। उसको तो मालूम था कि हाँ मिला है, इतना मिला है। इसने मजाक मत कर, 50 मैं रखूँगा, 50 तुझको दे दूँगा। और ऐसे ही कोई नुकसान हो जाए तो इंसान का दिल काम करना छोड़ देता है, नुकसान सुन के काम करना छोड़ देते हैं। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम मजमईन ने उहद की जंग में जो हालात देखे, 70 सहाबा शहीद हो गए, खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजरू और ज़ख्मी थे, ऐसे आलम में एक नफ्सियाती बात की गई। कुछ लोग मदीना तैयबा की तरफ आ रहे थे, अबू सुफियान जो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे और लश्कर की क़यादत कर रहे थे, उन्होंने उन लोगों से कहलवाया कि जाके उन लोगों को ख़बर दो कि हम जमा हो रहे हैं और मदीने की ईंट से ईंट बजा देंगे, अभी हम लोग लौट के आने वाले हैं। ये ख़बर दिलवाई गई ताकि लोग डरें, खौफज़दा हों, पस्त हिम्मती उनके अंदर आए, मायूसी उनके अंदर डर आए, ये चाहते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क़ुरान नाजिल हुआ और उसने बताया कि वो लोग जो ईमान के साथ जी रहे थे उनका रद्द-ए-अमल उस मौके पे क्या था। सदमा ही सदमा था, 70 साहबा उनके अपने लोग थे जो शहीद हुए थे, उनका नबी जो उनके सामने मौजूद था वो मजरू और ज़ख्मी था। अपनी जान कुर्बान करने वाले लोग जब अपने महबूब को उस कैफियत में उन्होंने देखा होगा, कितने सदमे की कैफियत में रहे होंगे वो लोग। लेकिन जब सुना कि कुफार और मुशरिकीन इस पे आने वाले हैं और वो हमारे ऊपर चढ़ाई करना चाहते हैं और वो ये ख़बर दिलवा रहे हैं कि हम डरें, अल्लज़ीन क़ाला लहुमुन नास इन्न नास क़द जमअऊ लकुम फ़ख़शौहुम फ़ज़ादहुम ईमानं, तो बजाय इसके कि वो डरते उनके ईमान में और इजाफा हुआ। ईमान में इजाफे की वजह क्या है? उन्होंने कहा हमसे इसका वादा किया गया था, हमसे हमारे नबी ने बताया था कि ये सारी चीज़ें तुम्हारे साथ होंगी। इसलिए कि ईमान ऐसा सौदा नहीं कि इतनी आसानी से आ जाए, इतनी आसानी से आ जाए, इतना आसान सौदा तो है नहीं, ये सब हमारे साथ होके रहेगा, ये हम जानते हैं। वक़ालु हसबुनल्लाहु व निअमल वकील, उन्होंने कहा कि हमको अल्लाह काफ़ी, बेहतरीन कारसाज, बस इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि हम जाएंगे, उठ के खड़े हो गए, ज़ख्मी हैं, दिल ज़ख्मी है, ज़हनी एतबार से ज़ख्मी हैं, लोगों की शहादत का सदमा है, सब कुछ है, खुद जिस्मानी एतबार से ज़ख्मी हैं, जंग में ज़ख्म लगे हुए हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमराउल असद के मकाम तक आए। ताक़ुब के तौर पे अबू सुफियान को पता चला कि अल्लाह के नबी
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर ले कर निकले, हिम्मत नहीं हुई, लौट के मक्के को चला गया। ईमान के साथ जीने का मज़ा। और ये जितना लंबा मामला होता है उतना मजबूत होना चाहिए। हम तो जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं, नस्लन बादा नस्लिन आगे बढ़ रहे हैं और कमज़ोर होते जा रहे हैं। उलमा ने मिलके किसी पंडित जी पे मेहनत की, किसी पुराने ज़माने की बात है नहीं, तो अभी मैं कह रहा हूँ लोग सुनेंगे तो कहेंगे कि ये किसी की घर वापसी करवाई इन्होंने। माजी बईद में, पुराने ज़माने में किसी पंडित जी को शौक़ हुआ इस्लाम सीखने का, उलमा ने मेहनत की, वो मुसलमान हो गए। अब मुसलमान हो गए तो कहा कुछ दिन मस्जिद में क़याम करूँगा, अब मस्जिद में क़याम करके दीन सीखूँगा। उलमा ने कहा बहुत अच्छी बात है, आ जाओ। अब वो दीन सीखना शुरू हुआ उनका। रात में सोए, सुबह में किसी मौलवी ने कहा जी उठ जाओ, मुसलमान हो गए थे। मगर वो हमारे यूपी, मैं ख़ुद यूपी का बंदा हूँ इसलिए मैं आपको समझ रहा हूँ, आप भी समझते होंगे, यूपी वाले जानते हैं। वो सुबह सुबह पंडित जी को उठाया तो पंडित जी जैसे ही नींद में से उठे तो राम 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 करते हुए उठे। तो लोगों ने कहा अल्लाह के बंदे कुछ तो हया कर, मस्जिद में बैठा हुआ मुसलमान हो गया हो, ये क्या बोल रहा है। तो कहने लगे वो बाबा मेरी उम्र 70 साल पुरानी हो गई है, ये पुराना किरायादार है, धीरे धीरे निकलेगा, एकदम से नहीं निकल जाएगा, बरसों से मेरी यही आदत है तो धीरे धीरे ख़त्म होगी, क्या करेंगे। जो जितना पुराना होता है उतना मजबूत होता है, हम धीरे धीरे जितने पुराने होते जाते हैं उतने कमज़ोर हो जाते हैं। हालांकि ईमान ऐसा है कि एक लम्हे का ईमान भी अगर सच्चा हो, यकीन मानिए, मजबूत ईमान अगर है, जीने का, रहने सहने का, गौर व फिक्र का तमाम तर नज़रिया बदल देता है, सारे अंदाज़ बदल जाते हैं। अजीब व गरीब चीज़ है वो। इतना लंबा चौड़ा झगड़ा चला, नबी से ऐसा झगड़ा किया, फिरौन ने ऐसा झगड़ा किया, और उसके बाद कहता है कि अच्छा ठीक है, अभी तो जवाब नहीं दे पाया मैं, लेकिन मैं बुलाता हूँ अपने सारे जादूगरों को, फलानों को फलानों को, ऐसा है वैसा है, इन सबको बुलाऊंगा और आपका मुकाबला करूंगा। ठीक है, قال موعدكم يوم الزينه وان يحشر الناس ضحى, तय हो गया फला दिन फला जगह मिलेंगे, आप भी बुलवा लीजिए हम भी आ जाएंगे। सब आके जमा हो गए। जब फिरौन ने जादूगरों को बुलाया, ये सब काफिर मुशरिक फासिक फाजर थे, कोई इनमें सीधा तो था नहीं, सब उसी की इबादत करने वाले। और इंसान जब मादियत से सोचता है ना, बेईमानी से, तो एक ही तस्बीह होती है, या पैसा चल रहा होता है, बस इसके अलावा कुछ नहीं, माल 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 और फिर माल, इसके सिवा और कुछ नहीं, मादियत होती है। वो सब फिरौन के पास आए और आने के बाद उन्होंने कहा, उन्होंने देखा कि दरबारी कुछ नहीं कर पाए, ये जिनको गले से लगाता था, सीने से लगा के आज तक रखे हुए था, ये इसका कुछ नहीं कर पाया, आज इसको ज़रूरत हमारी पड़ी है। ये पुराने ज़माने से चला आ रहा है, सियासतदान जब परेशान होते हैं तो जनता भी फ़ायदा उठाती है। इलेक्शन आता है तो सामने से सवाल होता है क्या देंगे बताइए पहले। तो इन लोगों ने देखा कि इसकी बादशाहत खतरे में है और इसको गद्दी बचानी है, तो उन लोगों ने कहा ऐन लना ला अजरन इन कुन्ना नहनुल गालिबीन। ये मादियत की सोच है, और सब कुफ्र के साथ सोच रहे थे, मादियत के साथ। तो उन्होंने फिरौन से कहा कि माल मिलेगा, अगर हम आपको जिता दें तो माल मिलेगा। तो फिरौन भी तो बहुत पहुंचा हुआ था, उसने कहा कि सिर्फ माल ही नहीं दूंगा, आप लोग MLC का इलेक्शन जिता दो, फिर मैं आप सबको कैबिनेट में भी ले लूँगा, ऐसा करवा दो, CM बनवा दो, मैं सबको कैबिनेट में ले लूँगा, PM बनवा दो, मैं ये कर दूँगा वो कर दूँगा, चलिए साहब। उसने कहा नाम व इन्नकुम लमिनल मुकर्रबीन, मैं मुकर्रबीन बारगाह में से अपने दरबारियों में शामिल कर लूँगा, ये सब तो कुछ नहीं कर सके, अब तुम ही को रखूँगा। उन लोगों ने भी सब तय तमाम करवा लिया और शुरुआत हुई मुकाबले की। और जैसे ही मुकाबले की शुरुआत हुई, किसी मुफ्ती के पास जाओगे ना जो फतवा देता है, रोज़ाना लोगों के सवालात के जवाबात लिखता है,
तो मुझसे अगर आधा सवाल बयान करोगे तो बाकी में वो कहेगा कि अच्छा ठीक है ऐसा हुआ था, आधा वो कह देगा आगे से, वो जानता है रोज़ रोज़ नफ्सियात के तौर पे लोगों के सवालात सुनता है। तो मालूम है कि कोई आदमी अगर आके ये बोले कि मौलाना मैं बहुत गु़स्से में था और मेरी बीवी के सामने बैठ के मैंने, तो आगे वो बता देगा कि आगे तूने क्या बोला, हमारे पास क्यों आया वो हम समझते हैं। वो जादूगर थे, सुबह से शाम तक जादू करना उनका काम था। अब जब उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम के मौजज़े को देखा तो वो समझ गए कि ये जादू नहीं है, ये कुछ और ही चीज़ है। जादू तो उनका काम था, उन्होंने कहा कि ये कुछ और ही चीज़ है, सजदे में गिर गए, ईमान कबूल कर लिया। मेरे भाइयों कितनी देर का ईमान है, अभी फिरौन से माल मांग रहे थे, दुनिया मांग रहे थे, दुनिया की ज़िंदगी की जीनत मांग रहे थे, और अभी देखा है नबी का मौजज़ा, अभी इस्लाम कबूल करके सजदे में गिरे हैं, कहते हैं आमन्ना बि रब्बि मूसा व हारून, हम ईमान ले आए हारून मूसा और हारून के रब पर। अब ये मौका हो गया, फिरौन ने ये देख के, अब वो तो बेचारा अजीब मुसीबत में आ गया था, जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे, जिन पे उम्मीदें थी कि ये बचाएंगे अब वो उधर चले गए, बहुत नाराज़ हुआ। किस्सा मुख्तसर ये है कि उसने कहा मैं सज़ा दूंगा, अब वो सज़ाएं ईजाद कर कर के देता था, सज़ाएं ईजाद कर कर के देता था, नए नए तरीक़ों से सज़ाएं देता था। कुरान मजीद ने कहा वह फिरौन नज़ल उताद, वो फिरौन जो कीलों वाला था, लोगों को लकड़ी के तख्ते पे बिठा के लंबी लंबी लोहे की कीलें और मेखें ठोकी जाती थी, वो गोश्त फाड़ के हड्डी तोड़ के वो लकड़ी के तख्ते में घुस जाती थी। इस तरह से इंसान उन कीलों से जकड़ा हुआ, हड्डियां टूटी हुई, खून बहता हुआ, उसी तरह रफ्ता रफ्ता मर जाता था दर्द और तकलीफ़ से। एक तरफ का पाँव कटवा देता था, एक तरफ का हाथ कटवा देता था। कुरान मजीद ने नकल किया इन सज़ाओं को, فَلَوْ قَطَعْنَا أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ, इस तरह से करूँगा, ऐसी अनोखी अनोखी सज़ाएँ देता था। उसने कहा अभी मैं तुमको सज़ा दूंगा, एक लम्हे का ईमान था, थोड़ी देर पहले तक मादियत और कुफ्र के साथ उसी को अपना सब कुछ मानते थे और उसी के सामने दस्ते सवाल था, एक लम्हे के ईमान के बाद कहने लगे لَنُّسِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالَّذِي فَطَرَنَا فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ إِنَّمَا تَقْضِي هَذِهِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, हम अब दलील आ जाने के बाद हमारे पैदा करने वाले की कसम तुझको तरजीह कभी नहीं देंगे, और ये याद रखो तुम कहते हो कि हम तुम्हारे साथ ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, फिरौन से कह रहे हैं वो एक लम्हे के ईमान वाले, तुम्हें जो करना है वो करो, तुम कहाँ तक करोगे, इसी दुनिया की ज़िंदगी तक करोगे, उसके बाद हम अपने रब के पास चले जाएंगे, इस दुनिया की ज़िंदगी से ज़्यादा तुम और कुछ नहीं कर सकते हमारे साथ, बस हम ये जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं इसमें ईमान का मज़ा नहीं है, इसलिए हम इसके हकीकी लुत्फ़ को नहीं पा रहे हैं। इसलिए इसका ख्याल करो मेरे भाइयों कि ईमान जो है, ईमान अपने अंदर किसी सूरत आ जाए। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की तमाम तर दावत का बुनियादी महवर यही है, सब इसी ईमान के बचाने और तौहीद पे जमाए रखने के लिए आते रहे। दुनिया 800 साल तक तकरीबन मुफस्सिरीन के आला इख्तिलाफ अल-अक़वाल 800 साल तक तौहीद पर ईमान पर बाकी रही हैं, और उसके बाद रफ्ता रफ्ता इनके अंदर कुफ्र और शिर्क और दूसरी चीज़ें आईं, तौहीद की मुखालफत आई, और फिर नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तौहीद की दावत दे के भेजा कि इस तौहीद की दावत दी जाए, वरना पहले सब और सारे लोग एक ही बंदगी पर और एक ही दीन पर थे, एक ही ईमान और एक ही यकीन और एक ही तस्लीम, सारी चीज़ें सब एक। जब लोगों के अंदर बेराह रवि आई तो सफाई के साथ वजाहत के साथ फिर इसकी दावत देने की ज़रूरत हुई। हदीस की किताबों में आता है अव्वल रसूल इन बुईसा, नूह अलैहिस्सलाम सबसे पहले रसूल हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मबऊथ, अम्बिया आते रहे लेकिन रसूल हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। सबकी दावत क्या है, ववस्सा बिहा इब्राहीम बनीही व याकूब, या बनी या इन्नल्लाहा अस्तफा लकुमुद्दीन फला तमूतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। हमारे हजरत फरमाते हैं मसला सिर्फ मुसलमान रह के जीने का नहीं है,
بلکہ اس کی کوشش کرنے کا ہے کہ آدمی مسلمان رہ کر مرے. ایسا ماحول ہو, ایسا ماحول ہو. صرف مسلمان جینا مسئلہ نہیں ہے, مسلمان تو رہنا ہی ہے. کوشش یہ کرنی ہے کہ موت اس عالم میں آئے کہ انسان اس طور پر دنیا سے رخصت ہو کہ ایمان کی دولت اس کے ساتھ ہو. کسی دن میرے بھائیوں, کسی دن اگر صبح ہو آپ دیکھیں کہ آپ کا کارخانہ, آپ کی دکان, آپ کے مکان کا صدر دروازہ ٹوٹا ہوا ہے اور اس کا لاک ٹوٹا ہوا ہے, اور آپ دیکھتے ہی سمجھ جاتے ہیں کہ کوئی چور آیا تھا جو چوری کرنا چاہتا تھا. گھر میں رکھے ہوئے زیورات ہوں, دکان میں رکھا ہوا مال ہو, کارخانے کی مشینری اور ساری چیزیں, کچھ چوری کرنا چاہتا تھا مگر اللہ نے ساتھ دیا کہ وہ چیز چوری نہیں ہو سکی, بس دروازے کے توڑنے تک کی بات ہوئی. آپ جاتے ہیں نیا دروازہ لگواتے ہیں, کچھ نئے قسم کے لاک لگواتے ہیں, سی سی ٹی وی کیمرہ اور فلاں و فلاں سارے انتظامات کرتے ہیں, سب مل کر چیخ رہے ہیں, چلا رہے ہیں, رو رہے ہیں, فریاد کر رہے ہیں, اور سب کہتے ہیں کہ ہاں دین و ایمان پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, کوششیں ہو رہی ہیں. کسی دن بیتاب ہو کے کسی عالم کے دروازے پہ گئے, کسی عالم کے پاس, کسی مسلمان معلم کے پاس گئے اور کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ایمان کو چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے, ہمارے بچوں کو بےایمان بنایا جا رہا ہے, میں یہ چاہتا ہوں کہ ان کے ایمان کی حفاظت کی کوئی شکل ہو جائے, میں کیا کروں کہ کیسے میرے بچوں کا ایمان محفوظ ہو, کیسے یہ ہو جائے کہ میں دنیا سے رخصت ہوں تو میرا بھی ایمان محفوظ ہو اور میرے بچوں کا بھی ایمان محفوظ ہو. حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی موت کے وقت پوچھ رہے ہیں, ما تعبدون من بعدی, میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ ہمارے بڑے حضرت فرمایا کرتے ہیں کہ یہ وہ موقع ہوتا ہے جب آدمی مر رہا ہوتا ہے, اس موقع پہ اللہ کو یاد کرنے کا موقع ہوتا ہے, اس موقع پہ بھی لوگ دنیا ہی میں پھنسے پڑے رہتے ہیں, اس موقع پہ بھی دنیا میں پھنسے پڑے رہتے ہیں, بلکہ ہوتا یہ ہے کہ اس موقع پہ بھی کارخانے کا کیا ہوگا, دکان کا کیا ہوگا, مکان کا کیا ہوگا, گھر کا کیسے ہوگا, یہ سب چل رہا ہوتا ہے. وہ ایک کسی ہاسپٹل میں ایک آدمی کا آخری وقت تھا, نرس بھی سامنے کھڑی ہوئی تھی, اس کے بچے, اس کی بیوی, وہ سب سامنے آ کے کھڑے ہوئے تھے. مرتے مرتے کہنے لگا کہ دیکھو وہ جو فلاں بہت امیروں کا علاقہ ہے, فلاں محلہ, وہاں جو اپنے چار گھر ہیں, میں وہ اس بچے کو دیتا ہوں. پھر اس کے بعد کہنے لگا کہ وہ غریبوں کی بستی میں جو دو گلیاں اپنی ہیں, میں وہ اس بچے کو دیتا ہوں. کہنے لگا اپنے گھر کے پاس کے جو 10-20 گھر ہیں, وہ میں بیوی کو دیتا ہوں. اس طرح بولتے بولتے تھوڑی دیر بعد فوت ہو گیا, مر گیا. نرس ہکا بکا رہ گئی کہ یہ سادہ سادہ سا دکھنے, سیدھا سادہ دکھنے والا آدمی, وہ پوش علاقے میں 4-5 مکان اس کے ہیں, وہ دو گلیاں فلاں علاقے میں اس کی ہیں, گھر کے پاس بھی 10-20 گھر اور ان کے ہیں. تو وہ کہنے لگی اس کی بیوی سے کہ یہ تو بڑا مالدار آدمی تھا. وہ کہنے لگی وہ نہ ہنجار, ہٹ یہاں سے, یہ کون سا مالدار تھا, یہ گوالا ہے, مرتے مرتے بول کے گیا, 4 گھر میں وہ دودھ دے گا, 10 گھر میں یہ دودھ دے گا, وہ بانٹ رہا تھا. یہ کہے کہ اس کے گھر ہیں, جس کا چھوٹا ہے وہ بھی, جس کا بڑا کاروبار ہے وہ بھی, سب اسی میں مرے ہوئے رہتے ہیں. بلکہ ہمارے حضرت تو بڑے والے بڑے حضرت فرماتے ہیں کہ لوگ اس موقع پہ آتے ہیں, کہتے ہیں کہ دادا دیکھو یہ آپ کا پوتا عبداللہ ہے. حضرت فرمانے لگے یہ موقع عبداللہ کے دیکھنے کا نہیں, اللہ سے رجوع کرنے کا, اسے کنارے رکھو. اس موقع پر انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کی فکر اس موقع پہ بھی ہوتی تھی, ما تعبدون من بعدی, تم ہمارے بعد کس کی عبادت کرو گے. یہی ایمان ہے بھائی, کس کی عبادت کرو گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, بلکہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں آپ دیکھیں گے, حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں کہ توفنی مسلم و الحقنی بالصالحین, اللہ ہمیں وفات دیجئے گا, حالت اسلام پہ وفات دیجئے گا مسلمان رہتے ہوئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ملتی ہے, مسند ابن خزیمہ میں آتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اعطنی ایمانا و یقینا لیس بعدہ کفر, ایسا ایمان و یقین عطا فرمائیے گا اللہ تعالیٰ, اعطنی ایمانا صادقا و یقینا لیس بعدہ کفر, ایسا ایمان صادق اور یقین ہو مجھے کہ جس کے بعد کوئی کفر کی بات نہ ہو. یہی دولت ہے اور یہی دعوت بھی ہے, اصل دولت یہی ہے. مقصد حیات نہ جان بچانا ہے نہ مال بچانا ہے, یہ جاتا رہے تو چلا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی کو سکھایا تھا
और सिखाते हुए कहा था, आजकल लोग करते हैं मुसलमानों को पकड़ेंगे, किसी खंभे से बांध देंगे, मारेंगे, कूटेंगे और कहेंगे कलमे कुफ्र कह। जान बचाने के लिए ऐसे मौके पे अगर कोई कुछ कह दे ऐसी वैसी बात, इससे ईमान नहीं जाता और आदमी उसका ईमान महफूज रहता है। लेकिन ईमान का आला तरीन दर्जा ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबी को सिखाया तो फरमाया, देखो ईमान आ गया तुम्हारे पास, अब इसके बाद इससे कभी हाथ मत धोना, व इन कुतिलता व हुर्रिकता, चाहे तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, चाहे तुम्हें जिंदा जला दिया जाए, कुछ भी हो, ये सबसे बड़ी दौलत है जो अल्लाह ने तुमको दी है। ज़रूरत इस बात की है कि हम लोग अपने बाद आने वालों को सिखाएं, उन्हें बताएं कि ये कितनी बड़ी दौलत है। अगर ये चाहना है कि इस ईमान से हमारी नस्ल महरूम ना हो और उसका ईमान मजबूत रहे और महफूज रहे, तो ज़रूरत इस बात की है कि उनको एहसास दिलाओ कि अल्लाह ने कौन सी नेमत उनको दी। तातारी मुसलमानों को बहुत नीची नज़र से देखते थे, यानी उनकी नज़र में गोया मुसलमान ST ST OBC के लोग थे, दलितों से गिरा के देखने का मिजाज था उनका। हम इस तफरीक के कायल नहीं हैं, ज़ात पात का इस्लाम कायल नहीं, इस तरह गिरा के देखते थे। रास्ते से निकलते थे तो कोई मुसलमान राह में आना नहीं चाहिए, रास्ता खाली हो। तातारी शहजादा निकला और निकल के शिकार को जा रहा था, साथ में शिकारी कुत्ते भी चले जा रहे थे, और ऐसे में वो आवाज़ लगाई जा रही, लोग रास्ता छोड़ दें, खाली कर दें। एक मुसलमान आलिम अपनी धुन में चला जा रहा था और उसने कुछ सुना कुछ नहीं सुना। तातारी शहजादे की नज़र पड़ी कि रास्ते में ये चला जा रहा है, बहुत नाराज़ हुआ, कहा इसको कैद करो। जंजीर में बांध के उसके सामने लाया गया तो उसने कहा कि मैं बेहतर हूँ या हमारे ये तू बेहतर है या हमारे ये जो शिकारी कुत्ते हैं वो बेहतर है। उस आलिम का जवाब किस दर्द दिल के साथ और किस हिकमत के साथ और किस ईमानी जज्बे के साथ निकला होगा, उसने इंतहाई इत्मीनान के साथ जवाब दिया था कि देखो हम एक दीन पर हैं, अगर हमारी मौत उसी दीन पर होती है और हम अल्लाह के हुजूर ईमान के साथ हाजिर होते हैं तो मैं तुमसे और तुम्हारे इस कुत्ते से बेहतर हूँ, इसलिए कि तुम्हारे पास ये ईमान नहीं है। लेकिन अगर मैं बेईमानी की मौत खुदा न खास्ता मरा तब तो तुम्हारा कुत्ता ही मुझसे बेहतर होगा, तब तो तुम्हारा कुत्ता ही मुझसे बेहतर होगा। बस ये बात दिल में घर कर गई और सोचने लगा कि वो कौन सी चीज़ है जो इंसान में आए तो इंसान इंसान होता है और वरना इंसान जानवरों से भी बदतर हो जाते हैं। बाद में तातारी मुसलमान हो गए, यही सारे आवामिल थे। है आया यूरिशे तातार के अफसाने से, पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से। 500 साल तक हिफाजत की है इस्लाम की तातारियों ने, 500 साल तक, वो जो मुसलमानों के खून के प्यासे थे। आखिरी कुछ बातें हैं जो असबाब और हल के तौर पर मैं आपसे कहना चाहता था, उससे पहले ये अर्ज़ करूँ, तज़किरतुल खलील में एक वाक़या लिखा हुआ है। हज़रत मौलाना आशिक इलाही मीठी रहमतुल अलैह को शेखुल हिंद बता रहे थे कि क्या हुआ था। देखिए ईमान के महफूज होने के लिए बहुत बड़ा आलिम होना ज़रूरी नहीं है, बहुत बड़ा आलिम होना ज़रूरी नहीं है। एक आम मुसलमान जो इस्लाम के इब्तदाई अकायद को अच्छी तरह से जान ले और उस पर मजबूती से अमल पैरा हो जाए, बस यही असल उसकी बुनियाद है। हमारे बुज़ुर्गों ने इसी पे मेहनत की थी। जब ईसाइयों ने बदला लेना शुरू किया जंग आज़ादी में और मुसलमानों को उनके मुसलमान होने की वजह से ख़ास तौर से निशाना बनाया गया, शेखुल हिंद कहते हैं कि मेरी आँखों देखा मंजर है, हमारे सामने फांसी का तख्ता गड़ा हुआ था, फांसी लगी हुई थी और मुसलमानों के पर्रे आते थे। आप लोग समझ सकते हैं, मुसलमानों के पर्रे आते थे और यानी गिरोह दर गिरोह मुसलमान लाए जाते थे और जमात दर जमात उनको फांसी के उस तख्ते पे लटकाया जाता था। पीछे सफ में खड़े होने वाले यकीनी मौत को अपनी आँख के सामने देखते थे कि चंद मिनट के बाद हमारा शुमार मुर्दों में होगा और मर चुके होंगे, दुनिया की ये रंगीनी ख़त्म हो चुकी होगी। शेखुल हिंद अजीब कैफियत में अपने उस आलिम से कह रहे हैं, मौलाना आशिक इलाही मीठी से अपने शागिर्दों की तरह के इंसान से कहते हैं, मेरी इस गुनहगार आँख ने खुद देखा है। वो अदना दर्जे के मुसलमान कोई आलिम नहीं थे, वो आम मजदूर किस्म के मुसलमान, आम जिंदगी गुजारने वाले मुसलमान,
किसी एक मुसलमान ने अपने मजहब पे अपने ईमान पे हर्फ लाना गवारा नहीं किया, खुशी खुशी वो सारा मजमा फांसी चढ़ गया, कोई एक पीछे नहीं हटा, कोई एक पीछे नहीं हटा, किसी एक ने अपने दीन से पीछे हटना गवारा नहीं किया। मैं ये कोई आपको 600-700 साल पुरानी तारीख नहीं बता रहा हूं, मैं इतने करीब की तारीख बता रहा हूं कि मेरे शेख हैं और मेरे शेख के और शेख उल हिंद के दरमियान में सिर्फ एक वास्ता है। हमारे शेख हैं शेख इदरीस, उनके और शेख उल हिंद के दरमियान में सिर्फ शेख अहमद हसन जान का वास्ता है, वो उनके शेख थे, शेख उल हिंद के शागिर्द शेख अहमद जान रहमतुल्लाह अलैह। अभी माजी करीब की बात, यही जंग आज़ादी में वो शरीक थे, हिंदुस्तान की जंग आज़ादी में उन्होंने किरदार निभाया शेख उल हिंद ने। ये क्या हुआ 60-70-80 साल 90 साल का या ज़्यादा से ज़्यादा एक सदी का हिस्सा अगर तय कर लीजिए आगे पीछे ये सब कुछ, क्या हुआ कि मुसलमान इस कदर नीचे उतर आए कि आज हम ये देखते हैं कि वो मूर्तियों के सामने लेके जो है वो बत्तियां जला रहे हैं और उनके सामने उश्लोक पढ़ रहे हैं, उनके सामने मंत्र पढ़ रहे हैं और समझ रहे हैं कि इस तरीके से वो अपनी जान का तहफ़ कर लेंगे और फलां फलां कर लेंगे। जान का तहफ़ कब हमारी आंखों के सामने रहा कि हम जान बचाएंगे? जान देनी होगी दे देंगे, कोई जुल्मन हमें मारना चाहेगा मारेगा, लेकिन हम ईमान देंगे? ये हमसे नहीं हो सकता, ये हमसे नहीं हो सकता। और लोगों ये याद रखो कि बस हिम्मत कभी मत होना, हौसला रखो, और कोई सामने आ ही जाए और इस दर पे हो कि वो तुम्हें आज़ार पहुंचाए और तकलीफ़ पहुंचाए, तो ये मुल्क इसका कानून भी और तुम्हारा दीन भी तुम्हें हौसला देता है कि तुम अपनी जान का भरपूर दिफा करो। हाथ पैर बंधे जानवर की तरह ज़बा मत हो जाओ, और अगर शेर मैं कहूँ और मेरे पास मौका नहीं है शेर को समझाने का, किसी आलिम की खिदमत में जाना और उससे कहना कि ये शेर समझा दो, इकबाल ने कहा है तेरी खाक में है अगर शरर तो ख्याल फ़क्र गना न कर कि जहाँ में नान शईर पे है मदार क़ुव्वत हैदरी, कि जहाँ में नान शईर पे है मदार क़ुव्वत हैदरी। जौ की रोटी खाने वाले ने खैबर का दरवाज़ा उखाड़ा था, मर्ग मुसल्लम का मसला नहीं है, जौ की रोटी खाने वाले ने खैबर का दरवाज़ा उखाड़ा था, मसला जान की कुव्वत का नहीं, मसला ईमान की कुव्वत का, मसला ईमान की कुव्वत का। इसलिए मेरे भाइयों ये चीज़ जहन में रखने की है, मज़हब पे हर्फ कबूल न करो। हालात आएंगे, हालात मुश्किल होंगे, अम हसीब तुमन तदखुलुल जन्ना, क्या तुम ये समझते हो तुम जन्नत में यूँ ही दाखिल हो जाओगे? तुमसे पहले के लोगों पे जैसे हालात आए थे वैसे तुम पे नहीं आएंगे, नहीं ऐसा नहीं है, अल्लाह आजमाएगा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया था, याती अलन नास ज़मानुन अस्साबिर फीहिम अला दीनिही कल काबिज़ अलल जम्र, लोगों पे ऐसा ज़माना आएगा कि जब दीन पे जमने वाला ऐसा होगा जैसे जलता हुआ अंगारा मुट्ठी में रखने वाला। आप रख सकते हैं? नहीं रख सकते हैं। ज़रा सा हाथ आग को लगता है हाथ पीछे खिंच जाता है। उस ज़माने में दीन पे जमने वाला ऐसा होगा जैसे मुट्ठी में जलता हुआ अंगारा रखने वाला। तो ये दिन तो आने हैं, शहादत गए उल्फत में है कदम रखना, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, आसान नहीं है। जान का सौदा होगा, माल का सौदा होगा, और इसी पर चलना होगा, जमे रहना होगा। आज के ज़माने में ऐसा है कि लोग समझते हैं कि इर्तिदाद का एक ही रास्ता है, और आजकल तो एक नई चीज़ हो गई है, लड़कियां मुर्तद हो रही हैं। ज़रूर हो रही मेरे भाई, लेकिन मसला ये है कि इसको इतना फोकस कर रहे हैं हमारे नौजवान कि वो ये समझते हैं कि इर्तिदाद सिर्फ यही है। इर्तिदाद इतने रास्तों से आ रहा है, लड़कियां जो मुर्तद हो रही वो तो हमारे लिए सुहाने रूह है, काबिले तवज्जो चीज़ है ही है, लेकिन उन लोगों का कहा क्या जो मीरास के हुक्म को ज़ालिमाना तकसीम समझ रहे हैं मुसलमान होने के बावजूद, जो ये समझते हैं कि तलाक का इख्तियार मर्दों को दिया गया है औरतें मजलूम हैं, जो सहाबा के ऊपर हर्फ उठा रहे हैं, जो लोग ख़त्म नबूवत के सिलसिले में पसो पेश करते हैं, और ये तो ये सूरत हाल है। मैं
अल्लाह ताला के फजल व करम से हम लोगों को मौका होता है, एक आलिम ने दावा नबूवत कर दिया, हम लोग उसके यहाँ गए उससे बातचीत करने के लिए, बहस व मुबाहसा तय हुआ, 450 उलमा मौजूद थे, मुबाहसे की गुफ्तगू शुरू हुई, कुछ उनकी तरफ से थे कुछ इधर से थे। गुफ्तगू शुरू होने से पहले मैं कागजात तैयार कर रहा था, उनके जो दावी वगैरह मुझे भेजे गए थे, जो उनकी ऑडियो क्लिप वगैरह थी वो सब लेके बैठा हुआ था। उतने में मकामी एक आलिम आए और वो आके कहने लगे, यानी मैं किसी और का रोना क्या रोऊं, वो मकामी आलिम आए, उन्होंने देखा मैं सब कागजात लेके बैठा हुआ हूँ, तो कहने लगे कि आप जो है वो उन पर ज़रा नरमी कीजिएगा, और एक बात आपसे कहनी है कि हमने इस बंदे को देखा है, बहुत इबादत गुजार, बहुत मुत्तकी, बहुत परहेजगार, बहुत तहज्जुद पढ़ने वाला है, और ऐसा है तो मौलाना क्या ऐसा नहीं हो सकता कि अल्लाह किसी की इबादत से खुश हो के उसको कुछ मौका दे दे। तो मैंने कहा अल्लाह के बंदे ये क्या बात आप करें, आप आलिम हैं। मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि जो बंदा इस बात का ख्याल करे कि नबूवत कसबी चीज़ है कि अपने अमल से मेहनत करके मिल जाती, वो भी काफिर हो जाता है। ये तुम कहाँ समझ रहे हो? तो और लोगों का क्या कहना मेरे भाइयों, ये इर्तिदाद के रास्ते हैं, ईमान जाने के रास्ते हैं। शकील इब्ने हनीफ का एक अकेला रोना नहीं है, पीर जमात अली शाह है, फलाँ हैं फलाँ हैं, कितने लोग ऐसे हैदराबाद में तीन तीन चार चार मुद्दयाने नबूवत हो चुके हैं। ये सूरत हाल है, रास्ते हैं दीन जाने के रास्ते, एक जाता नहीं है दूसरा खड़ा हो जाता है, एक फितना ख़त्म नहीं होता उसकी सरकूबी करते करते दूसरा फितना जन्म ले लेता है। मायूसी की चीज़ नहीं है, मगर मायूसी की चीज़ नहीं है। उलमा से कहता हूँ कि आपको क्यों मायूस होना, ये तो आपकी रोज़ी रोटी है, रोज़ी रोटी इस माना करके नहीं कि पेट भरने की चीज़ है, ये हमारे ईमान की जिम्मेदारी कि हमको यही पहरेदारी करनी है। आका अपनी नबूवत का पहरेदार बना के गए, हमारे लिए ये हमारा शरफ है, हमारे लिए इज्जत और फख्र की बात, ये तो हमारी रोज़ी रोटी है, दिन भर का काम है कि हम ये करेंगे, हमको पीछे नहीं हटना चाहिए, कोई आ रहा है हम काम करेंगे। लेकिन आम लोगों से कहता हूँ कि आपको भी मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। देखिए लड़कियाँ मुर्तद हो रही हैं, इन पर मेहनत करने की ज़रूरत है, पीछे जो हुआ सो हुआ, लेकिन आगे उनके ऊपर मेहनत कीजिए, मगर मायूस मत होइए, अपनी बच्चियों से मायूस मत होइए। लोग इस तरह से इस पर सोचने लगते हैं कि लड़कियाँ ख़राब हो गई, लड़के ख़राब हो गए, नहीं, ये वही मिट्टी है जो ज़रा सा नम होगी तो बड़ी जरखेज़ हो जाएगी। आप देखिए हिजाब का मसला था, एक तरफ हज़ारों नफरती कीड़े खड़े हुए नारे लगा रहे थे, एक अकेली लड़की थी हिजाब पहन के खड़ी हुई थी, खुदा का नाम लेती थी, ये किसी मुसलमानी की तो बच्ची थी। ज़रा सा इनको अगर हमने समझा दिया हो, इन पर मेहनत की, इनका ईमान इनको ऐसी चट्टान बना के खड़ा कर देगा जिसके सामने बातिल कभी खड़ा नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। थोड़ा सा हौसला दीजिए अपनी औलाद को, उनको समझाइए कि दीन और ईमान असल क्या है, उनकी पूरी मेहनत होगी। और आज से नहीं, वद्दू लौ तकफुरून कमा कफरू फयकुनून सवा वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताबि लौ यरुद्दूनकुम, और अलग अलग चीज़ें, बल्कि यहाँ तक उन्होंने किया कि सुबह में भेष बदल के आइए, वक़ालत ताइफतुम मिन अहलिल किताबि आमिनु बिल्लज़ी वजहन नहार, सुबह सुबह आके इनके सामने ईमान कबूल कर लो, शाम में कुफ्र कर लो, शायद ये बदल जाएं, शायद ये बदल जाएं, ये जो मुसलमान होने वाले हैं। तो झूठा इस्लाम कबूल करना हो, ये सब कुछ सब होता रहेगा, सारी चीज़ें। इसके जवाब में मुसलमान का सादा सा जवाब होना चाहिए, कुल इन हुदल्लाहि वल हुदा, हिदायत वो है जो अल्लाह देता है, इसके सिवा हम किसी रहनुमाई के कायल नहीं, इसके सिवा हम किसी चीज़ के कायल नहीं, हम उसी एक ईमान पर हैं। करना क्या होगा, आपको चाहिए कि बिला वजह किसी भी दूसरे मज़हब के, ये आम लोगों के लिए कह रहा हूँ, ये जब से सोशल मीडिया वगैरह शुरू हुआ है लोग देख रहे हैं, न किसी की बहस सुनिए, न किसी के साथ आम लोग दूसरे मज़हब के किसी शख्स के साथ बहस में मुब्तला हों, यही बहुत ख़तरनाक रास्ता है। आजकल तो वो ये करते हैं कि ग्रुप में कोई एक बहस छेड़ते हैं, अभी सांगली में मसला हुआ है और हमारे ख़त्म नबूवत के साथी वहाँ पे काम कर रहे हैं, पर बनी के गए हुए हैं, ऐसी बदतरीन अंदाज़ की उन लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की कि कोई मुसलमान उसको सुनने के बाद खामोश नहीं बैठ पाएगा। आम मुसलमान जो होते हैं फिर वो उसके बाद ये नहीं सोचते कि इसके अवाकिब क्या होंगे क्या नहीं होंगे, इसलिए आपको किसी से उलझना नहीं है, वह आपके सामने ऐसी चीज़ें रखेंगे, ऐसी ऐसी बातें बुरी बुरी बयान करेंगे जिसकी वजह से आप मुतासिर हो सकते हैं।
इसलिए दीन का सही फहम हासिल करते रहें। दूसरे के दीन को समझने या उसको समझाने की ज़िम्मेदारी अल्लाह ने आप पर नहीं रखी, ये ज़िम्मेदारी दूसरों की। तो पहला काम तो ये। दूसरा काम जो आपको करना है वो ये है कि तालीम हासिल करवाएं अपने बच्चों और बच्चियों को। लेकिन ये याद रखिए कि तालीम इसी दुनिया की हद तक उनके मुस्तकबिल को संवारने के लिए। इसकी वजह से अगर हमेशा हमेश की उनकी आक़िबत बर्बाद होती हो तो ये नहीं होना चाहिए। ऐसी जगह तालीम दिलवाइए जहाँ रह कर वो पूरे इत्मीनान के साथ और मज़हबी हौसलों मज़हबी जज्बात के साथ दीन हासिल कर सकें और दीगर असली उलूम को हासिल कर सकें। और ये बात मैं पूरे हौसले के साथ कह सकता हूँ, जो भी बुज़ुर्गों के पास चंद दिनों उनके कदमों में रहने का मौका मिला है, हमने अपने शेख को देखा है, जब तालीमी पॉलिसी नहीं आई थी उसी वक्त से वो स्कूल कायम कर चुके थे, नेरल में कायम कर चुके थे। अब सारे लोग जो बाद में आने वाले हैं, जिनको लोग कहते हैं कि ये बहुत ज़हीन और फतीन और फलाँ हैं और फलाँ हैं, अब वो लोग ये कह रहे हैं कि मदरसों के साथ स्कूल अगर नहीं होंगे तो नई तालीमी पॉलिसी जो है उनको चलने नहीं देगी और फलाँ होगा फलाँ होगा। जो बुज़ुर्ग होते हैं उनका देखने का अंदाज़ और जाविया ही अलग होता है। एक शानदार स्कूल और एक ऐसा स्कूल जहाँ मुकम्मल मजहबी जज्बात के साथ बच्चे पढ़ सकते हों वहाँ कायम है। अगर आज मुसलमान ऐसे स्कूल कायम करें और इस यकीन और इरादे के साथ कायम करें कि इसकी वजह से हमारे बच्चों के दीन और ईमान का तहफ्फुज़ हो सके, तो मैं मस्जिद में बैठ के इन उलमा की हाज़िरी में बिला किसी तकल्लुफ़ ये बात कहने को और पूरे तौर पर तैयार हूँ कि इस तरह के असरी अदारे कायम करने पर भी इस ज़माने में मुसलमानों को सवाब मिलेगा और करना चाहिए। हमारी बच्चियाँ हमारी ज़ेरे निगरानी हों, हमारे तौर पर मुतय्यन की गई मौलमात के ज़रिए पढ़ रही हों ताकि उनके दीन और ईमान पे कोई डाका ना डाल सके। उसी के साथ साथ जो मालदार लोग हैं उनको ज़रूरत है कि वो गरीब मुसलमानों का साथ दें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कादल फ़क्र अन यकून कुफ्रा, करीब है कि फ़क्र फ़ाका इंसान को कुफ्र तक लेके चला जाए। बास सूरतें ऐसी भी हैं, वो हिस्से जो हैदराबाद से आगे मुसलमानों के हैं उन हिस्सों में ख़ास तौर पर ईसाई मशनरी काम कर रही हैं। इर्तेदाद के सिलसिले में हम लोगों को ज़मीनी सतह पर तकरीबन हम लोग 2008 से काम कर रहे हैं। हमारा एक साथी है जो काम करता है, वो मैं इलाका नहीं बयान करता लेकिन आपके लिए कुछ वजाहत करता हूँ कि उनको जब पता चला कि एक मुसलमान नाम की लड़की किसी दूसरे मज़हब के लड़के के साथ शादी करने वाली है, उसका जब पेपर नोटिस हुआ तो ये लोग उसको देखने के लिए, मजिस्ट्रेट के यहाँ से नोटिस होता है तो वो उसको देखने के लिए गए कि भाई कौन लड़की है, उसका पता वगैरह था, उस इलाके में गए। वहाँ जाने के बाद उसका मकान तलाश कर रहे थे, किसी से कहा कि भाई वो फ़लाँ मुसलमान साहब जो है उनके मकान पर जाना है। उन्होंने कहा कि उस घर में क्यों जाना चाहते, वहाँ मुसलमान कौन है, वहाँ कोई मुसलमान नहीं है, वहाँ तो सब ईसाई बसते हैं। तो ये लोग परेशान हो गए। खैर जैसे वैसे ढूंढ के वहाँ पहुँचे, वहाँ पहुँचने के बाद पता चला कि वो अमीर जमात का घर था। मैं जमात की बुराई नहीं कर रहा हूँ मेरे भाइयों, बल्कि जो हकीकत सुनाना चाहता हूँ उसको आगे चल के आप समझ सकेंगे। अमीर जमात बेचारा, जो भी अल्लाह ने उसका रिज़्क और उसकी रोज़ी रखी होगी, मगर घर में ये था कि बीवी का दबदबा था, उसने शोहर को मजबूर किया कि हम अपने बच्चों को आला असरी तालीम दिलवाएंगे। जैसे तैसे करके कुछ स्कूल की क्लासें तो उसने पढ़वा ली, लेकिन जब मामला आगे बढ़ा बच्चों की तालीम का तो उसके पास फ़ीस देने को पैसे नहीं थे कॉलेज वगैरह के। उसने कहा बस इतनी अपनी इस्तेआत थी, इतनी वसात थी, हम इतना पढ़वा सकते थे। बीवी मानी नहीं, वहाँ इलाके में एक तंजीम थी उनके यहाँ गई, उनके पेपर लिए, साइन किया, अपनी बच्चियों की साइन करवाई, उनसे तालीमी जो है वो फ़ीस मंजूर करवाई, सब कुछ हुआ। अब जब वो एग्रीमेंट पेपर अमीर साहब ने पढ़ा तो मालूम हुआ कि वो एक ईसाई तंजीम का पेपर था जिसमें ये लिखा हुआ था कि हम बरज़ा और रगबत इस तालीमी खर्च के बदले में ईसाइत कबूल कर रहे हैं, और अगर हम मरें तो हमारा ईसाइयों की तरह कफन दफन हुआ फलाँ फलाँ। कुछ दिनों तो वो समझाता रहा, बीवी का एक ही जवाब था, या तो इतने पैसों का इंतज़ाम कर दो या हमारी राह में मत आओ, बीच में आने की कोई ज़रूरत नहीं। करता क्या, मरता क्या ना करता बेचारा वो आदमी, मायूसी में घुटते घुटते एक दिन वो आया
کہ امیر جماعت صاحب بیچارے انہوں نے صرف اس وجہ سے کہ یہ عالم ہو گیا کہ میری بیوی بچے خود کافر ہو گئے, میں دنیا کو کیا کہوں گا, وہ پھانسی لٹک گیا اپنے گھر میں, پھانسی لے کے مر گیا, اور باقی لوگ جو تھے وہ کافر ہو چکے تھے, عیسائی تھے. محلے والوں نے جب سنا کہاں جانا ہے تو کہا وہ ایک اللہ کا بندہ گھر میں تھا, وہ تو مر گیا, باقی سارے تو کافر بیٹھے ہوئے گھر میں, کس کے پاس جاؤ گے؟ ہرگز نہیں ہونا چاہیے. پوری کوشش کریں, اعلیٰ تعلیمی ادارے قائم کریں. مسلمان پیچھے رہ جائے یہ کچھ نہیں چاہا گیا, بلکہ قرآن مجید میں تو یہ کہا گیا ولا تنس نصیبک من الدنیا, دنیا سے اپنا حصہ لینا نہ بھولو. ٹھیک ہے لیجئے, بلکہ میں اس مجلس میں بول رہا ہوں جہاں مولویوں کے امبانی صاحب موجود ہیں, جس کو میں نے کہا ہے وہ سمجھ سکتے ہیں, باقی لوگ آپ بھی سمجھ سکتے ہوں گے, ہمارے شاید ہمارے علاقے کے مفتی نے کہا ہے. اللہ تعالیٰ جس کو دے ضرور لینا چاہیے, کوئی مسئلہ نہیں. زکوٰۃ کا حکم ہے, کہاں سے پورا کرو گے؟ یہ زکوٰۃ فرض ہوتی ہے نا, کماؤ گے نہیں تو کہاں سے آئے گی؟ ہم ایسی دعوت کوئی نہیں دیتے کہ آپ کمائیں نہیں, خوب کماؤ اور کمانے کے ساتھ ساتھ لوگوں کو دو, لوگوں کو بھی پہنچاؤ. وہ غریب لوگ جن کی غربت کی وجہ سے قریب ہے کہ وہ کافر ہو جائیں, ہم مسلمانوں کی ذمہ داری ہے صاحب ثروت لوگوں کی کہ ان کا انتظام کریں. مسجدوں کو ہمہ جہت بناؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہمہ جہت مسجد تھی, مشورے بھی ہوتے تھے, بیت المال بھی قائم تھا, بہت سارے ساز و سامان اور ساری چیزیں اور ضرورت اور مدرسہ اور سب اس مسجد میں ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ پھر یہ ہے کہ مسجد سے سارے کام ہوں. ہمارے یہاں مہاراشٹر میں بعض مسجدیں ایسی ہیں کہ محلے کے غرباء کی فہرست مسجد میں ہوتی ہے, محلے کے غرباء کی فہرست مسجد میں ہوتی ہے, اور غیر محسوس انداز میں ان کی مدد کی جاتی ہے, ان کو پتہ بھی, کسی کو پتہ بھی نہ ہو کہ بھئی کس طرح سے ان کی مدد کی جا رہی ہے. ہم کو تو یہی نہیں پتہ ہے کہ ہمارا کون سا بھائی غریب ہے, کون سا بھائی محتاج ہے, کیسی کیا حالت ہے. تو مسجدوں کو اس طرح سے ہونا چاہیے کہ مسجدوں سے مسلمان کا ربط مضبوط ہو, جس طرح سے بھی ان کا تعلق ہم مضبوط کر سکتے ہیں ضرور کریں, اس کی کوشش کرنی چاہیے. آخری دو باتیں کہ پردے کا بہترین انتظام ہو, اتنا مضبوط انتظام ہو پردے کا کہ ہماری بچیاں وہ اپنے ان رشتہ داروں کے سامنے بھی پردہ کریں, اور بے پردگی کے ساتھ آنا جو ہے وہ اپنے لیے برا سمجھیں جن سے پردہ کرنا ضروری ہے. جب وہ اپنے مسلمان بھائیوں سے اور مسلمان مردوں سے اس طرح سے پردہ کریں گی اور کسی کے سامنے بے پردہ آنے کو عار سمجھیں گی, تو ان کے لیے پھر باقی چیزیں, کسی غیر مسلم سے اختلاط وغیرہ, یہ چیز ان کے لیے اور زیادہ درجے کی نفرت کی ہوں گی. جب ان کو یہ پتہ ہوگا کہ ہم کو اپنے گھر میں اس طرح پردے میں رہنا ہے, تو باہر تو اور وہ اس کا احساس اور خیال کریں گی. علماء نے تو اس طرح کی چیزوں کو صدر للذریعہ لکھتے ہیں وہ, کہ جو چیز آگے لے جا کے کسی مشکل میں مبتلا کرنے والی ہو, وہ حرام نہ ہو تو بھی اس کو حرام قرار دیتے ہیں, اس لیے کہ یہ مفضی الی الحرام ہے, حرام تک لے جانے والی. اور پردہ تو ویسے ہی لازمی اور ضروری ہے, یہ تو واجب چیز ہے, اس لیے اس کو کروانا چاہیے. اور پورے اہتمام سے اپنی بچیوں کو, مجھے بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا ہوتا ہے کہ مسلمان وہ اپنی عورتوں کو غیر ضروری آزادی دے رہے ہیں آن لائن تجارت کے نام پہ یا فلاں پہ, یہ غلط ہے, اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے. میں کبھی کبھی اپنے یہاں کہا کرتا ہوں, بزرگ حضرات بیٹھے ہوئے تو ان حضرات کی وجہ سے اچھا نہیں لگتا, لیکن آپ سے عرض کرتا ہوں کہ یہ صورتحال ہوتی جا رہی ہے اب نوجوانوں کی بھی, کہ وہ لڑکیاں بھی برسر روزگار ڈھونڈتے ہیں, نکاح کے لیے لڑکیاں بھی برسر روزگار ڈھونڈتے ہیں. ہمارے یہاں تو باقاعدہ مطالبہ ہوتا ہے کہ لڑکی اگر پرماننٹ ٹیچر ہو تو وہ بہت اچھا ہوا, اور اس کا نتیجہ میں نے دیکھا ہے. کبھی کبھی ہم لوگ صبح صبح اسکول کی طرف سے گزرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ یہ صاحب نکمے, نٹھلے, نکھٹو, صبح صبح اس کی آنکھ نہیں کھلتی, مگر بیوی کا اسکول ہے تو گاڑی پہ بیٹھا ہوا ہے, آنکھ میں کیچڑ ہے, ویسے ہی گاڑی پہ بٹھائے ہوئے لے جا رہا ہے, یہ لے جائے گا اس کو وہاں چھوڑ کے آئے گا, یہ سارا دن وہاں محنت کر کے پڑھا کے آئے گی, پھر گھر میں بھی کام کرے گی, یہ سارا دن پلنگ توڑے گا. اچھا پھر اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ جب وہ کمانے لگتی ہے, جب آپ کمائیں گے, آپ گھر میں خرچہ کریں گے, تو یہ مزاج ہوتا ہے کہ آپ گھر میں بولیں گے کہ یہ ہوگا یہ نہیں ہوگا, تو سامنے سے کہا جاتا ہے کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت قبول کی, سمعنا واطعنا. لیکن جب یہ نہیں ہوتا,
یہی قوامیت ہے۔ جب آپ خرچ کرتے ہیں، بیوی بچوں کے اوپر خود مال صرف کرتے ہیں، تو ایسی صورت میں یہ ہوتا ہے کہ ان کے اندر اطاعت و فرما برداری ہوتی ہے۔ اس کو ہمارے کہتے ہیں، ہمارے یہاں کہتے ہیں راجہ سکہ ہے، راجہ سکہ ہے، گھر میں شوہر کی چل رہی ہے۔ لیکن جب وہ عورت کمانے لگتی ہے اور پھر اس کے بعد وہ سر اٹھانے لگتی ہے، تو پھر رانی سکہ ہو جاتا ہے، پھر آپ کچھ نہیں کر سکتے، پھر وہ ایسے ہی قدم اٹھائے گی، نتیجے میں خدا نخواستہ کسی کو خودکشی کرنی پڑے گی۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ خود کمائیے۔ وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ، قرآن نے کہا کہ مرد کو قوامیت اس لیے ہے کہ مال مرد خرچہ کرتا ہے۔ تو پردے کا مزاج و ماحول بنایا جائے خوب اچھی طرح سے۔ اور ایک آخری بات ہے، وہ یہ ہے کہ کوئی بھی وسوسہ ہو، کوئی بھی معاملہ ہو، دین و ایمان کی کوئی بات ہو، تجارت کا کوئی مسئلہ ہو، ہم نے ایمان کو اتنا سا سمجھا ہے، چھوٹا سا بالکل، وہ خالی عبادات تک گھومتا ہے۔ میں علماء کے لیے، نوجوان علماء کے لیے کہتا ہوں کہ وہ عوام کو یہ سمجھائیں کہ فقہ اسلامی کی بنیادی کتاب ہے ہدایہ، چار بڑی بڑی جلدوں میں ہیں۔ ان کو، عوام کو بتاؤ کہ عالم عالم نہیں بنتا جب تک کہ ان کتابوں کو نہ پڑھ لے، ہدایہ نہ پڑھ لے۔ ہدایہ کی صرف ایک جلد عبادات پر ہے، باقی تین جلدیں کس پر ہیں؟ ظاہر معاملات، معاشرت و ساری چیزیں ہیں۔ اپنے معاملات کو، اپنی معاشرت کو، ساری چیزوں کو علماء سے پوچھ پوچھ کے دین کے مطابق کر لو۔ خدا کی قسم، تمہارے یہاں سودا لینے والا بھی تجارت کے لیے سامنے آئے گا، مگر تمہاری تجارت اس کے لیے دعوت ہوگی، دین کی دعوت ہوگی۔ تمہاری تجارت ان کے لیے، تمہارا سچ بولنا، تمہاری معاملات کی صفائی۔ اللہ تعالیٰ نے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یہ تو نہیں ہونے کا۔